ये देखें इस पर आप कितना ज़्यादा पानी है इस वक्त कराची में। सामने ये नाला है जो कि रोड के लेवल से अबव होके चल रहा है। आगे की रोड और फुटपाथ और उसके आगे की रोड सब लेवल है, कोई नहीं खड़ा सकता। अल्लाह सब पे रहम करे, सबको अपनी इज़्ज़त अमान में रखे। और बारिश का भी और भी इम्कान है। ये एक दरिया का मंजर पेश कर रहा है। पानी का फ्लो इतना तेज़ है कि अभी जब मैं आ रहा था तो मुझे गाड़ी इसके अपोजिट में लाना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। बहुत मुश्किल से मैं गाड़ी वहाँ से लेता हुआ अपने घर के दरवाजे लेके गया हूँ, बहुत मुश्किल था। लेकिन अल्लाह का शुक्र है हम साथ खैरियत के घर के दरवाजे पे पहुँच गए।